ये है हल्क, दुनिया का सबसे ताकतवर हीरो, लेकिन आज उसका मिशन है सबसे प्यारा, अपनी दादी को कचौरी खिलाने जाना। हाँ बेटा चलो। हल्क दादी का हाथ पकड़कर गाड़ी से उतरता है और यहीं से आ रही है गर्मा गर्म कचौरी की खुशबू। अरे वाह हल्क बेटा, आज तो दिल खुश हो गया। हल्क सिर्फ मुस्कुराता है क्योंकि दादी की खुशी ही उसकी असली ताकत है। चल रहे हल्क, अब तो कचौरी खा ली, लेकिन मैं मॉल में से थोड़ी सी शॉपिंग भी कर लेती हूँ। चले को ठीक है दादी, चलो मुझे पता था आप शॉपिंग किए बिना नहीं मनोगे। चले दादी, अब तो शॉपिंग भी कर ली, अब आपके लिए मैं एक सोने का हार भी लेके आऊंगा प्यारी दादी। लेकिन ये लोग वीडियो देखने के बाद भी ये लोग लाइक और कमेंट नहीं कराते। इनको बोलो लाइक और सब्सक्राइब कर दो रे दोस्तों। हीरो वही होता है जो अपनी दादी को मुस्कुराता हुआ घर ले आए।